अस्सलाम वालेकुम जी। लाइव है मोटरस्पोर्ट डॉक्टर से। प्रीवियस वीडियोस मैंने डाली थी जी सुपरस्टार 200 की, तो रिक्वेस्ट्स आई हैं कि जी बाइक ऑन करके दिखाएं, स्टार्ट करके दिखाएं और उसका एक राइड रिव्यू। तो ये जी मैं फ़र्स्ट टाइम बाइक स्टार्ट करने लगा हूँ। ये इसका मीटर आ गया जी, मीटर डिस्प्ले। इसका किल स्विच हमने ऑन कर दिया। बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। ये भी बाइक हो चुकी है स्टार्ट। ये इसका साउंड नोट है। अच्छा जी, नेक्स्ट हम इसको बाहर ले जाएंगे राइड के लिए और एक शॉर्ट राइड करके इसका रिव्यू बनाएंगे और वो फिर इंशाल्लाह आपसे इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस वीडियो वो चीज़ें कवर करेंगे कि जी इसकी राइड कैसी, राइड क्वालिटी कैसी है और बाकी चीज़ें जी। तो जी हम हो चुके हैं सवार बाइक पे और बाइक को लेकर जा रहे हैं जी फर्स्ट टाइम आउट ऑफ द शोरूम। अच्छा जी, मिरर चेक्स ठीक हो गया जी, मिरर सेट हो गए, स्टैंड ऊपर है। बाइक जी हो चुकी है स्टार्ट। लेट्स गेट इनटू गियर एंड स्टार्ट मूविंग। तो जी ये है रिव्यू सुपरस्टार 200 का राइड रिव्यू। तो जनाब आली, हम आ चुके हैं रोड पे। सबसे पहले जाएंगे फ्यूल पंप, पेट्रोल डलवाएंगे। थोड़ा सा हमारे पास था, वो डाल के हमने बाइक को निकाल लिया ताकि हम तक पहुंच जाए। बाकी वहाँ से फिलअप करवा के तो एक टेस्ट राउंड। लेट्स टॉक अबाउट द सिटिंग पोस्चर। सिटिंग पोस्चर इज़ एग्रेसिव। फुट पैक्स जो हैं वो पीछे की तरफ हैं और अपराइट पोस्चर है, बिल्कुल स्ट्रेट। आप जैसे जो नेकेड और स्ट्रीट फाइटर बाइक्स का एक स्पेसिफिक पोस्चर होता है कि आपके फुट पैक्स पीछे की तरफ, आप ज़रा एक एग्रेसिव पोजीशन में बाइक पे बैठते हैं। एग्जैक्टली वही है। टैंक जो है वो नाइसली टक्ड बिटवीन योर नीज़। यू कैन होल्ड द टैंक विद योर नीज़। अच्छी एक टैंक आपको ग्रिप देता है। मेरी ज़रा टांगे लंबी हैं तो मुझे ये आगे का जो पीस है ये थोड़ा सा फेयरिंग का अगला हल्का सा अनकम्फर्टेबल लग रहा है। यानी ये अगर कर्व्स थोड़ा आगे तक होता, बट अगेन नॉट एवरीवन्स इशू। ब्रेक्स अच्छी हैं, ब्रेक्स अगली ब्रेक वर्क्स वेरी वेल। ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि जी इस किस्म की जो बाइक्स होती हैं, फ्रंट रेयर डिस्क ब्रेक्स वाली, इनमें प्राइमरीली फ्रंट ब्रेक ही यूज़ होती है। पिछला ब्रेक भी ट्राई कर लेते हैं। ठीक है, बहुत होता भी नहीं है इन बाइक्स में बहुत ज़बरदस्त। इसमें भी बस ठीक है, जैसा होता है बस वैसा ही है। बाकी जैसे जैसे मैं राइड करता जाऊंगा, जो जैसे जैसे मेरे पास इनपुट आता जाएगा चीज़ों का, मैं आपसे शेयर करता जाऊंगा। अच्छा जी, थोड़ा खड्डा खा के देख लेते हैं। पम्प्स शम्प्स ठीक है, नॉट बैड।
सही है, अच्छी है, सस्पेंशन इज़ गुड एक्चुअली। हाँ, झूले शूले ले रही है बाइक, मज़ेदार सस्पेंशन है, तो सिटी राइड आप आराम से कर सकते हो। ये जी हमने स्पीड ब्रेकर भी टाप लिया, इवन दैट वाज फाइन। थ्रॉटल रिस्पॉन्स अच्छा है। मैं इस वक्त ये चौथे गियर में हूँ, मैं एक्सेलरेट कर रहा हूँ और विदाउट एनी डिले जो बाइक एक्सेलरेट कर रहा है। ये जी मैंने इमरजेंसी थोड़ी सी ब्रेक भी मार ली। ब्रेक्स का जैसा कि मैंने आपको कहा कि रिस्पॉन्स अच्छा है, ब्रेक्स अच्छी हैं। शीशा आई नीड टू रीएडजस्ट, थोड़ा सा ठीक हो गया जी। अच्छा जी, इंडिकेटर हमने दे दिया है। टर्निंग शर्निंग, एक्चुअली ये टायर नए हैं तो आई एम नॉट प्रीटी श्योर अबाउट द बाइट पॉइंट ऑफ द टायर्स। गर्म भी नहीं है, इसलिए मैं फ़िलहाल बहुत ज़्यादा जज नहीं कर रहा टायर्स को। बाकी मनूवरेबिलिटी, फ्लिकेबिलिटी बाइक की अच्छी है, रिस्पॉन्सिव है बाइक। हैंडल बार नाउ इट सीम्स ओके, बाइक के हिसाब से सही है। टर्निंग शर्निंग और सारा कटिंग के लिए अच्छा है, गुड, वेल बैलेंस्ड बाइक है। वाइब्रेशन के हवाले से तकरीबन 5-6 हज़ार RPM पे जाके वाइब्रेशन फील होती है सीट पे और हैंडल बार पे थोड़ी सी, नॉट इन द फुट पेग्स। साउंड नोट अच्छा आ रहा है, हेलमेट पहना हुआ है मैंने, बट स्टिल आई कैन लिसन टू द साउंड नोट। जो भी उसका थोड़ा बहुत साउंड आ रहा है वो अच्छा है, मज़े का। रीफ्यूलिंग हमने करवा ली है। गियर डिस्कस करना चाहूँगा। जब मैंने बाइक को फर्स्ट टाइम बाहर निकाली एज ए स्टार्टेड राइडिंग, गियर्स थोड़े से हार्ड थे ख़ास तौर पे पहला, दूसरा थोड़े से ज़रा मुश्किल हो रही थी, बट अब आराम से शिफ्ट हो रहे हैं, आराम से लग रहा है। और टोटल इसके जी 5 गियर्स हैं और रिवर्स शिफ्ट है, यानी 1 गियर डाउन है और बाकी 4 गियर्स हैं वो ऊपर हैं। क्लच सॉफ्ट है, नॉट हार्ड एट ऑल, बड़ा इजी सा क्लच है। और गियर शिफ्टिंग भी पहले थोड़ी बहुत शायद आपको फील हो, बाकी जो अपर गियर्स हैं वो बड़े स्मूथली शिफ्ट हो रहे हैं। पिक अच्छा है, मैं जिस गियर में भी बाइक को उठा रहा हूँ रिस्पॉन्स दे रही है बाइक, दूसरा तीसरा गियर। चलिए, क्या हुआ, चलते चलते बाइक का लीवर पैर के नीचे से गायब हो गया। नीचे देखा तो लीवर ड्रॉप हुआ था। आई न्यू इंस्टेंटली कि कहीं ना कहीं से कोई नट बोल्ट निकल गया। तो बेसिकली ये जो कनेक्टिंग शाफ्ट होती है ये निकल गई थी। खैर नॉट एन इशू, मैं इसको दोबारा से दोनों साइड से कनेक्ट करके ये लॉक नट्स जो है इनको मैं टाइट कर दूंगा। प्रॉब्ली ये लॉक नट्स टाइट नहीं हुए हुए थे, कुछ असेंबलिंग के इश्यूज़ हैं इसमें। क्लच भी लूज़ था तो वो भी मैंने एडजस्ट किया था। अब ये लीवर का थोड़ा सा इशू आया है। टूल किट हमने जिसकी रखी हुई है, ये इसकी टूल किट है। तो मैं जी हर चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इनसाइट्स। अच्छा जी, आई होप हमारे पास 10 का स्पैनर है जी, बिल्कुल। चलो जी, यूजुअली स्टैंडर्ड होता है टूल किट्स में, सो नथिंग टू वरी अबाउट। अच्छा जी, ये हो चुका है जी टाइट। अब इसको कर लेते हैं ठीक है जी।
चलो जी, दोनों लॉक नट्स टाइट हो गए हैं। टूल किट गोज बैक इनसाइड, द मैनुअल गोज बैक इनसाइड। ओके जी, इशू हो चुका है रिजॉल्व। हमने दोबारा स्टार्ट कर ली अपनी जर्नी। लीवर पहले नीचे था, गालिबन लूज़ भी था इस वजह से, तो अब उसको तकरीबन मैंने को मिड में सेट कर दिया ताकि जो भी न्यू ओनर है वो अपने हिसाब से उसको प्लस माइनस कर सके। बट ठीक है, इट्स डूएबल, अभी भी सही है, कंफर्टेबल है। अच्छा, हो सकता है जो इनिशियल गेयर्स का जो इशू फेस हो रहा था वो गालिबन इस कनेक्टिंग शाफ्ट के लूज़ होने की वजह से हो, बट स्टिल आई फील कि पहला गियर जो है वो थोड़ा सा हार्ड है। प्रॉब्ली थोड़ा रनिंग के साथ और टाइम के साथ ठीक हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्ट क्लच प्लेट्स नहीं होती, ख़ास तौर पर ट्रांसपोर्टेशन में दे टेंड टू स्टिक टुगेदर, तो इस किस्म के इशूज़ आ जाते हैं। नथिंग टू वरी अबाउट। ओके जी, 5 किलोमीटर्स हो चुके हैं, 5.5 किलोमीटर्स, स्टिल गुड। बाकी शेयर करते हैं आपसे। अच्छा, गेयर रेशोज़ बहुत लंबे नहीं हैं, शॉर्ट रेशोज़ हैं यूजली जो स्ट्रीट बाइक्स में होते हैं, तो एज अ रिज़ल्ट आप समझ लें कि आप 60-70 पे आते हैं तो आपको फील होता है कि चलो जी, सस्पेंशन अच्छी तरह से ड्राई हो गई। खैर, ये तो बहुत ही भयानक किस्म का इम्तिहान थे, इस पे अच्छी बाइक से चल जाती हैं, बट ठीक है। हाँ, मतलब कोई मेरी कमर की हड्डियाँ नहीं हिली। टॉप गियर में, 5th गियर में 70-80। नई बाइक है, ब्रेक इन पीरियड है, इस वजह से मैं इसको बहुत ज़्यादा नहीं भगा रहा। नाइदर वी आर गोइंग टू टेस्ट द टॉप स्पीड। तो बाकी जो राइड रिव्यू है वो हम कर रहे हैं, बाकी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट आई थिंक मैंने कवर कर ली हैं। नाइट टाइम में हमने नहीं चलाए, इस वजह से लाइट्स को कवर नहीं कर पाएंगे। शीशे ये मेरे ख्याल से छोटे एक्चुअली इन शीशों की लेंथ छोटी है। जो आम है ना शीशे का, ये छोटा, इससे शीशा बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं आ रहा और बहुत उसका एंगल जो है बहुत ज़्यादा सेट नहीं हो पा रहा। बाकी रोड ग्रिप सही है। मैंने अगली ब्रेक भी थोड़ी सी एग्रेसिव भी लगा के देखी है और कोई ऐसा इशू आया नहीं है। कोई बाइक ने अपनी जगह छोड़ी नहीं है कहीं पे, या उसने फील नहीं कराया ऐसा कुछ। की बात कर लें, स्विच असेंबलीज़ अच्छी हैं, नॉट चीप, नॉट वेरी एक्सपेंसिव, बट अच्छी हैं। और ग्रिप्स देर गुड। I've ridden for like 10 kilometers और तकलीफ़ दे नहीं है, कंफर्टेबल ग्रिप्स हैं कोई, और अच्छी वाइड ग्रिप्स हैं। मेरा हाथ जो है, हाथ कम्प्लीटली ग्रिप के ऊपर आ रहा है। लिवर्स अच्छे हैं, अच्छी क्वालिटी के लिवर्स हैं। एंड व्हाट एल्स, बस एक चीज़ और ऐड करूँगा, कार्बोरेटेड इंजन है जिस वजह से थोड़ा सा आपको रेस दे के स्टार्ट करना पड़ता है। नॉट लाइक EFI बाइक्स के आप सिंपली उसका इग्निशन या सेल्फ स्टार्ट का बटन दबा दें तो वो स्टार्ट हो जाए। ब्रेक्स अच्छे हैं जी, बहुत अच्छे ब्रेक्स हैं, अगले पिछले।
यहाँ पे जी आपके लिए एक प्रो टिप है, यूज़ दीज फ्रंट ब्रेक्स विद आइदर 1 और 2 फिंगर्स। सिर्फ एक या 2 उंगलियों से आपने ये फ्रंट ब्रेक यूज़ करना है, और इनफैक्ट आपने रखने ही सिर्फ या तो 1 या 2 उंगलियाँ, जो वट एवर मेक्स यू कम्फर्टेबल। मैं यूजली ये 1 फिंगर यूज़ करता हूँ, या अगर थोड़ा सा एग्रेसिव राइड कर रहा होता हूँ तो फिर मैं 2 फिंगर्स, जहाँ मुझे पता है कि आई वुड नीड टू ब्रेक अ लिटिल एग्रेसिवली। वरना आप सिंगल फिंगर से करें, आपको ब्रेक का फीडबैक बहुत अच्छा आएगा। यू विल मास्टर द यूजेज ऑफ फ्रंट डिस्क ब्रेक। ये देखें, ये बिल्कुल मैं अगले उससे लगा रहा हूँ और बिल्कुल आराम से फ्रंट ब्रेक अप्लाई होता है। और रेयर जो है वो रेयर भी बहुत अच्छा है, बट उसको आप जितना कम यूज़ करें, क्योंकि यूजली रेयर व्हील जो है वो लॉक हो जाता है और वो बाइक जो है वो फिर आपके नीचे से निकल जाती है। यूजली लोग समझते हैं जी फ्रंट ब्रेक लगाने से बाइक गिर जाएगी, स्लिप हो जाएगी। ऐसा नहीं है। पिछला ब्रेक लगाने से एग्रेसिवली या इमरजेंसी में जब आप पिछला ब्रेक लगाते हैं तो बाइक स्लिप हो जाता है, अगले से बाइक स्लिप नहीं होता अनटिल एंड अनलेस के बहुत ही बैड रोड कंडीशंस हैं, कोई ऑफ रोडिंग है या ऑल दो सिनारियोस। और जैसे ये टारमैक रोड है और नॉर्मल रोड है तो उस पर फ्रंट ब्रेक वर्क्स वेरी फाइन। बाकी इसका बल्कि जो ये रिजर्वायर है, ब्रेक फ्लूइड रिजर्वायर और जो फ्रंट ब्रेक है वो भी अच्छा खूबसूरत सा है। कोई बिल्कुल इट्स नॉट चीप लुकिंग या कोई ऐसा वैसा को नहीं। इट्स गुड। मीटर भी अच्छा, बड़ा खूबसूरत सा डिस्प्ले उसका। आपके पास आरपीएम की इंफॉर्मेशन है, स्पीड की है, ट्रिप की इंफॉर्मेशन है और फ्यूल गेज है। उसके अलावा फ्यूल लाइट इंडिकेटर भी है। रोड ट्रक गड्ढे आ चुके हैं, हम बाइक लोड करवाने। और फाइनल वर्डिक्ट इफ़ यू वांट टू नो, अच्छी बाइक है जितने पैसों में है करंटली जी। दिस इज़ सेलिंग फॉर 6 लाख रुपए। इट इज़ अवेलेबल एट मोटरस्पोर्ट डॉक्टर। आप बुक करवाना चाहते हैं तो जी मोस्ट वेलकम, आप बुक करवाएं। और मज़ा आया जी। आई हैव रिडन इट फॉर 17 kilometers. 17 kilometers. आई एम नॉट टायर्ड। ऐसा भी नहीं है कि को मेरे हाथ पैर वाइब्रेशन की वजह से सुन हो रहे हैं या कुछ। इट्स अ गुड लिटिल बाइक फॉर सिटी राइडिंग। बल्कि जितनी इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है, आप इजली ऑफ रोडिंग भी इस पे कर सकते हैं। ब्रेक्स जैसा कि मैंने देख के ही कहा था कि दे लुक गुड। बड़ी पैडल डिस्क है तो इट इवन परफॉर्म्स वेल। ठीक हो गया जी। बाकी जी that's all for now. We'll just hand over the bike and leave. I hope you enjoyed this review. अगर इसमें कोई कमी रह गई, कोई आप समझते हैं एस्पेक्ट मैंने कवर नहीं किया, तो प्लीज़ feel free to mention that in the comments. I'll try to cover that later. ठीक है जी, thank you so much. अल्लाह हाफ़िज़।